नमस्कार दोस्तों। तो आज की जैसे मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ ईटी सेक्शन कैसे करते हैं। ताकि वेंटिलेटर पेशेंट है तो सबसे पहले हमें इसको हैंड रैप पे कर देना है। हैंड रैप इसलिए करना है कि उसे ब्रीथिंग करने में दिक्कत ना हो। फिर हम आगे का आपको प्रोसीजर बताते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमको एक सर्जिकल ग्लव्स, दोस्तों हम हाथ को अच्छे तरह से हैंड रब करके ग्लव्स पहनेंगे और ग्लव्स पहनने के बाद एक सक्शन कैथेटर और एक अपने स्टाफ और जो कि हेल्प के लिए चाहिए होता है, तो हम एक स्टाफ को लेंगे और उसके बाद जो है हम दोस्तों एक बात हमेशा याद रहे कि वेंटिलेटर पेशेंट को 10 सेकंड से ज़्यादा सेक्शन नहीं करना है और एक असिस्टेंट आपके साथ रहेगा। हम वेंटिलेटर पेशेंट की बात कर रहे हैं। उसके बाद आपको पूरी तैयारियां अरेंजमेंट कर लेना है। फिर अपने असिस्टेंट्स को बोलना है कि सेक्शन का प्रेशर 120 से ज़्यादा ना रखें, 120 से ज़्यादा प्रेशर ना रखें। और उसके बाद असिस्टेंट आप सेक्शन कैथेटर लाएंगे। उसके बाद आपको याद रहे कोई और दूसरी चीज़ आपको हाथों से टच नहीं करनी है। एकदम स्टरलाइज आपको अपने हैंड को, हाथ को रखना है। तो इतना सब करने के बाद आप सक्शन कैथेटर अपने असिस्टेंट से बोलिए, उसको ओपन करें और कनेक्ट कराएं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं हमारे असिस्टेंट। उसके बाद यहाँ से ट्यूब को आपको हल्का से 10 सेकंड से ऊपर नहीं करना है। आपको ध्यान रहे सिर्फ 10 सेकंड ही करना है आपको वेंटिलेटर पेशेंट को। उसके बाद आपका असिस्टेंट जो होंगे उनसे बोलिएगा, ओपन करेंगे ट्यूब को। देखिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ट्यूब को ओपन किए, हम सक्शन कैथेटर अंदर डाल दें और सक्शन करना चालू कर दिए। और दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पूरा प्रोसीजर कंप्लीट हुआ। दोस्तों, चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।